Welcome friends, welcome to the course of IC Engineering Compressor. Today we are going to start valve timing diagram. It's very important diagram and important for our AKTU exam point of view as well as for your completion also. But before going to valve, someone called it as valve timing diagram or valve timing diagram, as you want to say. What we had studied in our last video lecture, let's started in some recap. We studied about basic of IC engine. We studied about terms or terminology for IC engine, in which we already see that the different term, that is piston, crank rod, inlet valve, exit valve or exhaust valve, garden pin, crank pin, and so on. And in also in terminology of IC engine, we see that swept volume, clearance volume, compression ratio, clearance ratio, and so on. We also see that SI engine, that is also known as Otto cycle or constant volume heat addition cycle. We already see that CI engine, that is also known as diesel engine or constant pressure heat addition cycle. We also see the comparison between SI and CI engine. Now we already see that the four stroke engine, what are the different four strokes are suction, compression, expansion, and exhaust. In the four stroke system, there is five step, that is suction, compression with combustion, expansion, and stroke exhaust. We also see that two stroke engine, who invented two stroke engine? Clark, a famous scientist known as Clark, who invented two stroke engine. After the invention of our SI engine, after the 2 years, means he studied about SI engine and tried to invent two stroke engine, in which the whole process completed only in two stroke. We already see that the comparison between four stroke and two stroke engine. Comparison between SI engine and CI engine important. Comparison between 4 stroke and 2 stroke engine is important for your exam as well as interview point of view. Now coming to today's topic, that is valve timing diagram or valve timing diagram. But before going through, let's recall the different stroke in our IC engine. First, suction. I am writing here with some intention. I will tell what is the intention behind writing the different strokes in the IC engine. Second, suction, compression. Third, expansion.
and last exhaust. Now we will see the two type of valve timing diagram. First, theoretical or also known as ideal, that must be followed, but practically we see that the valve timing diagram is different, and the practical valve timing diagram is the favorite question for examiner to ask in any exam. Now, for drawing valve timing diagram, first draw a line. Upper part is known as TDC. Recall your IC engine diagram. Upper portion is known as TDC, top dead center, and lower portion known as BDC, bottom dead center. Starting from this point, somewhere in the middle, we also known as the four stroke of the engine completed in the two revolution of the crankshaft, means it revolved two times, 360 into two, or four part, four stroke, four into 180. All stroke completed 180 degree of revolution, and summation of all four stroke get 720, 360 into 2 or 4 into 180 degree. First is suction. Now compression, let's name it. First name is A, A to B. A to B is suction. Now B to C, compression. Now C to D, expansion. And last name C and named D. And last exhaust, that is point A, J to A. Now come to the point, from A to B, I am telling that it is a theoretical or ideal valve timing diagram. Practically it is different, but before going to practical valve timing diagram, we should know the theoretical, what is happening in the valve opening and closing. Valve timing diagram is nothing but the opening and closing of valve in the IC engine. Got it? Valve timing diagram, student all confused that what is valve timing diagram or valve timing diagram. It is nothing but it is the timing. It is the timing of the opening and closing of the valve. Valve means inlet valve and exhaust valve. Suction, A to B. We know that in the suction stroke, what happened? Inlet valve is open and fresh air and petrol engine, sorry, air and petrol, that is commonly known as charge, air and petrol suck inside the engine. It is TDC. We already discussed that upper portion is TDC and lower portion is BDC. Now we are in the upper part of the picture, means we are at the TDC, top dead center. Now the from TDC, piston start moving downward direction, means from A to B, piston moving down and goes to the BDC. In that portion, inlet valve is open. Inlet valve is open. Those who wanted to write what is happening, I will discuss after the explanation of diagram. Don't worry. From A to B, inlet valve is open and the whole fuel
and air mixture in the case of SI engine, and the air only in the case of GI engine is sucked inside the engine. Now our engine is at BDC, bottom dead center. Now we know that after the suction stroke, compression stroke is started. Now we know that in compression stroke, inlet as well as exhaust valve is open. In the portion of BDC, we are at BDC, means our piston is at lowermost portion. Now compression started. Compression started, we are moving toward TDC and got the point C. In the line of B to C, inlet valve and exhaust valve. I use short form IV and EV for inlet valve IV and exhaust valve for EV. Inlet valve and exhaust valve is closed. Got it? We already know that, we already seen in the our last video that in the compression stroke, inlet valve and exhaust valve is closed. Now we are again at TDC, because we know that the upper portion is called TDC. From TDC to BDC, our piston does start moving in the downward direction and the expansion stroke is started. We know that expansion stroke is also known as power stroke, in which the in compression stroke, at the last of the compression stroke, the spark is ignited in the system and expansion of the piston started. We are at TDC and starting down toward BDC and got the point D. In expansion stroke also, inlet valve as well as exhaust valve is closed. Inlet valve and exhaust valve is closed. Those who wanted to write, don't worry. I will explain point wise what is happening or what we are discussing here. Now we are at again at BDC, means at point D. We know that at a in exhaust stroke, exhaust valve is open and burned air fuel mixture is going toward the atmosphere, and again this process started. This is theoretical valve timing diagram or valve timing diagram. Let's come to the point to point explanation. Those who wanted to write what we have discussed here, starting with point 1, means from A to B. See your figure also, as well as what I am try to tell, write down. Point 1, A to B, rotation of the shaft during suction stroke, inlet valve is fully open and remains open from A to B. A to B तक ये क्या होगा, इनलेट वॉल्व हमारा ओपन रहेगा और B तक पहुंचने तक इनलेट वॉल्व ओपन रहेगा. हम लोग यहाँ पे फ्रेश चार्ज सक कर रहे हैं. कहाँ पे? इनलेट वॉल्व में, सॉरी इनलेट वॉल्व जब ओपन होगा पिस्टन के थ्रू इंजन के अंदर, एक स्टार बनाएंगे. एट B, इनलेट वॉल्व इज फुली क्लोज एंड एग्जॉस्ट वॉल्व रिमेन्स क्लोज फ्रॉम A टू B. B पे जैसे ही पहुंचे हम लोग, इनलेट वॉल्व क्लोज हो गया बट एग्जॉस्ट वॉल्व भी हमारा क्लोज रहेगा. समझ में आया? गॉट इट? पॉइंट नंबर 2, फ्रॉम B टू C, रोटेशन ड्यूरिंग कंप्रेशन स्ट्रोक, बोथ वॉल्व रिमेन क्लोज एट C, इग्निशन टेक प्लेस. अब यहां पे कंप्रेशन तक पहुंच गए. B to C, inlet valve as well as exhaust valve हमारा क्लोज हो गया.
सी पॉइंट पे हम लोग इग्निशन स्टार्ट कराते हैं, ठीक है। यानी हम लोग इन द केस ऑफ सीआई इंजन फ्यूल को हम लोग इंजेक्ट कराते हैं, इन द केस ऑफ एसआई इंजन स्पार्क प्लग के थ्रू हम लोग स्पार्क इंट्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर थ्री, सी टू डी रोटेशन ऑफ शाफ्ट ड्यूरिंग एक्सपेंशन स्ट्रोक बोथ वाल्व रिमेंस क्लोज। एज बायोलॉजी ऑलरेडी नो दैट सी टू डी रोटेशन ऑफ द शाफ्ट स्टार्टेड एंड द एक्सपेंशन ऑफ द पिस्टन और एक्सपेंशन ऑफ द आईसी इंजन स्टार्टेड देयर। एट पॉइंट सी वी नो दैट इग्निशन ऑफ द फ्यूल और एयर फ्यूल मिक्सचर इज स्टार्टेड एंड एक्सपेंशन ऑफ पिस्टन गोस और हैपनिंग। वी गेट एट द पॉइंट डी। नाउ राइट एट डी एग्जॉस्ट वाल्व इज आल्सो फुली ओपन। एग्जॉस्ट वाल्व क्या हो गया, फुली ओपन हो गया, किस पॉइंट पे, एट पॉइंट डी एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हो गया तो क्या होगा, एग्जॉस्ट स्ट्रोक लास्ट स्ट्रोक लिख लेंगे फोर पॉइंट पे डी टू ई एग्जॉस्ट स्ट्रोक एंड इनलेट सॉरी एग्जॉस्ट वाल्व रिमेन फुली ओपन एंड इनलेट वाल्व रिमेन फुली क्लोज। एग्जॉस्ट वाल्व फुली ओपन हो जाता है और इनलेट वाल्व एट पॉइंट ई तक फुली क्लोज रहेगा एंड एट पॉइंट ई इनलेट वाल्व इज फुली ओपन सक्शन बिगिन, ठीक है। और ई पॉइंट पे फिर इनलेट वाल्व ओपन हो जाएगा, एग्जॉस्ट वाल्व क्लोज हो जाएगा और सक्शन स्ट्रोक अगेन स्टार्टेड, ठीक है। तो ये पॉइंट है किसके, थ्योरेटिकल वाल्व टाइमिंग डायग्राम के, यानी थियोरेटिकली ऐसा होना चाहिए। बट क्या किसी भी स्टेट पे अचानक से अगर हम लोग मान लीजिए हम यहाँ पे इनलेट वाल्व पे मान लीजिए पॉइंट ई पे ही है, पॉइंट ई क्या हमारा एग्जॉस्ट वाल्व सॉरी एग्जॉस्ट स्ट्रोक हमारा कंप्लीट हो रहा है और सक्शन स्ट्रोक हमारा स्टार्ट होने वाला है, तो अगर हम लोग पॉइंट ई पे ही अगर ओपन करेंगे इनलेट वाल्व को तो क्या सफिशियंट अमाउंट ऑफ चार्ज दैट इज एयर एंड फ्यूल मिक्सचर सक हो पाएगा, क्या हो पाएगा, नो, आंसर इज नो। सो दैट इसमें हम लोग क्या करते हैं, कुछ डिग्री पहले यानी कुछ डिग्री ये पूरा टोटल क्या है 360 कितना 720 डिग्री, तो हम लोग कुछ डिग्री पहले क्या करते हैं इनलेट वाल्व ओपन कर देते हैं, ज्यादा डिग्री नहीं होता है, ज्यादा अमाउंट ऑफ एंगल नहीं होता है, वो 6-10 डिग्री के आसपास होता है, विल डिस्कस लेटर। तो 6 डिग्री मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल 6 डिग्री पहले क्या होता है इनलेट वाल्व ओपन होता है और सक्शन स्टार्ट होना शुरू होता है, ठीक है। 6 डिग्री पहले ओपन होता है और ई पहुंचते पहुंचते वो ओपन हो जाता है, यानी हम लोग को पहले ओपन करना पड़ेगा। एक एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे लोग प्लेटफॉर्म पे ट्रेन पहुंचनी होती है तो क्या होगा, ड्राइवर पहले ब्रेक मारता है, क्या वो प्लेटफॉर्म पे पहुंच के ब्रेक मारेगा तो हम लोग प्लेटफॉर्म पे रुक पाएंगे क्या, नहीं, प्लेटफॉर्म से आगे निकल जाएंगे तो वहाँ यात्री कहाँ उतरेंगे। उसी तरह यहाँ भी अगर हम लोग एट पॉइंट ई पे इनलेट वाल्व ओपन करेंगे तो क्या पूरा फ्यूल एयर मिक्सचर सक कर पाएगा पिस्टन, तो आंसर हमारा क्या है, नो, नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कुछ देर पहले ही ओपन कर देते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे अभी, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एक बार रिवाइज करते हैं, वॉल्व टाइमिंग डायग्राम इज नथिंग बट द ओपनिंग एंड क्लोजिंग टाइमिंग ऑफ वॉल्व। नाउ कम टू द प्रैक्टिकली वॉल्व टाइमिंग डायग्राम। प्रैक्टिकल वाल्व टाइमिंग डायग्राम, इसी डायग्राम में हम लोग थोड़ा मॉडिफिकेशन करके उसको प्रैक्टिकल बनाएंगे, लेकिन उसके पहले जो पॉइंट है उसको अभी स्टार्ट क्लास करना है हम लोग को, अगेन ए टू बी। ए पे क्या हो रहा है, सक्शन स्ट्रोक स्टार्ट हो रहा है, लेकिन एज वी डिस्कस
क्या अगर हम लोग ए पे इनलेट वॉल ओपन करेंगे तो पूरा एयर फ्यूल मिक्सचर तक हो पाएगा? तो आंसर क्या है? नो। तो हम लोग क्या करते हैं, 6 डिग्री पहले इट माइट बी मोर डिग्री बट आई एम राइटिंग हियर 6 डिग्री, ये लिखते हैं अंदर में ही। 6 डिग्री पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, इनलेट वॉल को ओपन कर दिए, ठीक है। ए डैश से यहाँ पे ए डैश है, ये ऊपर लिख देते हैं डैश, ए डैश पे इनलेट वॉल ओपन हो गया और ए पॉइंट आते आते ये फुली ओपन हो गया। ए टू बी आ गए हम लोग, ठीक है, ए टू बी आ गए। अब क्या करेंगे, एग्जॉस्ट वॉल सॉरी इनलेट वॉल को क्लोज करेंगे। तो जैसे कि हम डिस्कस किए, इनलेट वॉल को अगर हम लोग पहले ओपन कर रहे हैं तो पहले क्लोज भी तो करना होगा। तो यहाँ पे बी पॉइंट पे, बी डैश पॉइंट पे हम लोग इनलेट वॉल को क्लोज करना स्टार्ट करेंगे। अगर हम लोग यहाँ क्लोज करेंगे तो क्या होगा, इस पॉइंट पे आके ये क्लोज होगा टोटल। तब तक हम लोग का कंप्रेशन में जो प्रेशर बनना चाहिए वो प्रेशर डेवलप नहीं हो पाएगा। इसलिए हम क्या करते हैं, पहले ही उसको क्लोज करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो ठीक है, लिखते हैं हम लोग अभी जितना हम लिखे हैं, स्टार बना के लिखेंगे। इसको हम क्या बोलते हैं, प्रैक्टिकल और एक्चुअल, एक्चुअल बोल सकते हैं, एक्चुअल वॉल फ्रेमिंग डायग्राम। तो अभी जहां से जहां तक आए हम लोग उसके बाद लिखते हैं स्टार बना के, ए डैश, ए डैश जहां पे लिखेंगे ए डैश, 6 डिग्री रिमेन फॉर एग्जॉस्ट स्ट्रोक टू गेट ओवर इनलेट वॉल्व बिगिन टू ओपन, ठीक है। यहां पे क्या हो रहा है, इनलेट वॉल्व ओपन होना शुरू हो गया, इनलेट वॉल्व ओपन होना शुरू हो गया। नाउ ए पे क्या है, एट पॉइंट ए सक्शन स्ट्रोक बिगिन एंड इनलेट वॉल्व इज फुली ओपन, ए डैश पे इनलेट वॉल्व ओपन होना शुरू हो गया, ए पे क्या हो गया, सक्शन स्ट्रोक स्टार्ट भी हो गया और क्या होना शुरू हो गया, इनलेट वॉल्व पूरा ओपन हो गया। यानी ए टू बी हमारा क्या है, मेनली ए टू बी इनलेट वॉल्व हमारा फुली ओपन हो गया, सक्शन स्ट्रोक कंप्लीट हो चुका। नाउ कम टू द पॉइंट बी डैश, बी डैश यहां होगा, सॉरी बी डैश, और ये लगभग 15 डिग्री है। बी डैश पे क्या होगा, बी पे हमारा इनलेट वॉल्व क्लोज होना स्टार्ट होगा और बी डैश आते आते इनलेट वॉल्व हमारा फुली क्लोज हो जाएगा। तो स्टार बना के लिखेंगे बी टू बी डैश, बी टू बी डैश, बी डैश लिखेंगे हम लोग ऐसे, बी टू बी डैश ऐसे लिखेंगे, फिर आगे लिखेंगे हम लोग एट बी इनलेट वॉल्व बिगिंस टू क्लोज। बी पे क्या है, इनलेट वॉल्व बंद होना शुरू हुआ एंड लिखेंगे एट बी डैश, बी लिखेंगे हम लोग, बी डैश लिखेंगे, इनलेट वॉल्व इज फुली क्लोज, इनलेट वॉल्व क्या हो गया, फुली क्लोज हो गया। बी डैश टू सी पे आते हम लोग, बी डैश टू सी, ये समझने वाली बात है, ये वाला पोर्शन बी डैश टू सी, इसको ध्यान से समझेंगे, ध्यान से सुनेंगे, ठीक है। जनरली बी डैश टू सी के बीच में क्या हो रहा होगा, दोनों वॉल्व क्लोज है, ठीक है, लिख लेंगे एट पॉइंट बी, सॉरी एट पोर्शन बी टू बी डैश टू सी, ऐसे लिख लेंगे बी डैश टू सी, ऐसे लिख लीजिए, फिर लिखिए बोथ वॉल्व आर क्लोज, बोथ वॉल्व आर क्लोज, ठीक है। अब यहां पे हम एक पॉइंट दे रहे हैं, कहां पे, यहां पे, इसका नाम रख रहे हैं हम C1, ठीक है, ये पोर्शन समझने वाला है, बाकी आप आराम समझ लेंगे, ठीक है। तो C1 पे क्या हो रहा है, C1 क्या है, 20 डिग्री, ये एंगल है 20 डिग्री, C1 का पोर्शन, C1 क्या है 20 डिग्री, और 20 डिग्री क्या है, बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन,
बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन, ठीक है। हम लोग ये पता है कंप्रेशन स्ट्रोक जब खत्म होने वाला होता है तो क्या करते हैं, स्पार्क देते हैं हम लोग, ठीक है। स्पार्क इन द केस ऑफ एसआई इंजन एंड द फ्यूल इंजेक्टेड इन द केस ऑफ सीआई इंजन, इतना समझ में आता है हम लोग को, ठीक है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, स्पार्क देंगे किस पॉइंट पे, सीवन पे, अब याद रखेंगे ये वाला पोर्शन जो बड़ा कंफ्यूजिंग है। इसी में इंटरव्यूअर क्वेश्चन पूछता है कि ये पॉइंट कौन कौन से हैं, तो सीवन पॉइंट कौन सा पॉइंट है जहां पे हम लोग स्पार्क इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, लिख लेंगे पॉइंट बना कैसे, सीवन या सी डैश है ये सीवन, एट पॉइंट सीवन कंप्रेशन बिगिंस टू स्टार्ट एंड स्पार्क बिगिन, ठीक है। एट पॉइंट सीवन कंप्रेशन बिगिन टू स्टार्ट एंड स्पार्क बिगिन। एक पॉइंट देते हैं C2 पॉइंट, और ये कितना है 8 डिग्री। C2 पॉइंट क्या है, C1 है हमारा, C2 है 8 डिग्री, ये C1 है, ठीक है। C1 20 डिग्री, C2 8 डिग्री, 8 डिग्री पे क्या हो रहा होगा, अगर हम लोग स्पार्क अंदर दे दिए हैं तो इग्निशन स्टार्ट हो जाएगा, याद है हम लोग को, स्पार्क के बाद क्या होता है इग्निशन स्टार्ट होगा, तो यही वो पॉइंट है C2 जहां पे इग्निशन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। लिख लेंगे, लिखते रहेंगे तो याद रहेगा हम लोग को, एट पॉइंट C2 8 डिग्री बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन। C2 क्या है, 8 डिग्री बिफोर द एंड ऑफ द कंप्रेशन इग्निशन स्टार्टेड, क्या हो रहा है इग्निशन हमारा स्टार्ट हो जा रहा है। एक पॉइंट और देते यहां पे C1, इसको C-dash नाम देते हैं, ठीक है। और C-dash कौन सा एंगल है, 12 डिग्री, C-dash क्या है 12 डिग्री है। अब ये C-dash कौन सा नया पोर्शन आ गया, C-dash में हम लोग इस पार्क जो दे रहे हैं C1 पे वो कहां खत्म हो रहा है, C-dash पे खत्म हो रहा है, समझ में आ रहा है। C1 पे जो लोग स्पार्क दे रहे हैं इन द केस ऑफ एसआई इंजन और फ्यूल जो दे रहे हैं इन द केस ऑफ सीआई इंजन वो खत्म कहां हो रहा है, C-dash पे, और C-dash क्या है 12 डिग्री आफ्टर द कंप्रेशन। लिख लेंगे C-dash इज 12 डिग्री रोटेशन फ्रॉम TDC आफ्टर कंप्रेशन स्पार्किंग स्टॉप, ठीक है। यहां पे स्पार्किंग बस स्टॉप हुआ है, लेकिन याद रखेंगे इग्निशन बंद नहीं हुआ है, समझ में आया। हम लोग आग के लिए स्पार्किंग जो देख चुके हैं, जो आग लगा हुआ है वो अभी आग बंद नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे एक पॉइंट देते हैं C-dash और ये क्या है 40 डिग्री, ठीक है 40 डिग्री आफ्टर द TDC, तो लिख लेंगे C-dash, ये यहाँ पे ये 12 डिग्री और ये यहाँ पे 40 डिग्री C-dash, यहाँ पे क्या हो रहा है लिख लेंगे पॉइंट वाइज 40 डिग्री आफ्टर TDC इग्निशन स्टॉप, क्या हो गया इग्निशन स्टॉप हो गया। आप लोग कहाँ पहुंच गए C-dash to D, अब C-dash to D क्या हो रहा है एक्सटेंशन हो रहा है सिर्फ, ठीक है। C-dash to D क्या हो रहा है एक्सटेंशन हो रहा है, लिख लेंगे स्टार बना के C-dash to P ओनली एक्सपेंशन टेक प्लेस, C-dash to D पे सिर्फ क्या हो रहा है एक्सपेंशन हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक पॉइंट और देते हैं हम लोग, यहाँ पे इसका नाम रखते हैं D-dash, इसका नाम रखे D-dash, D-dash क्या है 20 डिग्री रिमेन फॉर द एंड ऑफ एक्सटेंशन एंड इनलेट वाल्व बिगिन टू सॉरी एग्जॉस्ट वाल्व इज बिगिन टू ओपन। इस पॉइंट पे अब क्या हो रहा है, डी से ई क्या होता है, डी से ई क्या होता है एग्जॉस्ट होता है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं 20 डिग्री बिफोर एग्जॉस्ट वाल्व को ओपन करेंगे हम लोग, और वो पॉइंट कौन सा है D-dash, लिख लेंगे एट पॉइंट D-dash 20 डिग्री रिमेन फॉर एंड ऑफ एक्सपेंशन
एंड एग्जॉस्ट वॉल्व बिगिन टू ओपन, ठीक है, एग्जॉस्ट वॉल्व वहां पे शुरू हो गया खुलना। अब क्या होगा, पॉइंट डी पे पहुंचे हम लोग और यहाँ पे एग्जॉस्ट वॉल्व जो है फुली ओपन हो गया। लिख लेंगे एट पॉइंट डी, इस पॉइंट पे आ गए हम लोग, डी डैश पे एग्जॉस्ट वॉल्व ओपन हो गया, स्टार्ट हो गया और डी डैश पे, सॉरी डी पे फुली ओपन हो गया। लिख लेंगे एट पॉइंट डी, एक्सपेंशन स्ट्रोक इज ओवर, पिस्टन एट बीडीसी, इनलेट वॉल्व फुली ओपन, हीट रिजेक्शन कंटिन्यू, ठीक है, और यहां से हीट रिजेक्शन स्टार्ट हो गया डी टू ई पॉइंट। समझ में आया, एक पॉइंट यहां देते हैं डी डबल डैश। अब ये डी डबल डैश क्या है, ठीक है, यहां पे डी डबल डैश पे एग्जॉस्ट वॉल्व फुली ओपन हो गया और हीट रिजेक्शन चल रहा है, ठीक है, एग्जॉस्ट वॉल्व फुली ओपन हो गया और हीट रिजेक्शन चल रहा है, लिख लेंगे डी टू ई, ऐसे लिखेंगे डी टू ई, ठीक है, डी टू ई क्या हो रहा है, रोटेशन ड्यूरिंग द एग्जॉस्ट स्ट्रोक, रोटेशन ड्यूरिंग द एग्जॉस्ट स्ट्रोक, ठीक है, और डी डबल डैश ई से क्या हो रहा है, ओनली एग्जॉस्ट वॉल्व फुली ओपन, इस समय सिर्फ और सिर्फ एग्जॉस्ट वॉल्व फुली ओपन है, यानी एग्जॉस्ट अपने 100% क्राइटेरिया में है, एग्जॉस्ट आराम से चल रहा है और ये कहां पहुंच गया है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। समझ में आया, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे डी डैश डबल डैश पे ही हम लोग, जैसे क्या होता है ये सब कैसे करते हैं हम लोग, फ्रेश चार्ज को पिस्टन क्या करता है, वैक्यूम का वो क्रिएट कर रहा है, करता है, एक लो प्रेशर एरिया क्रिएट करता है ताकि बाहर से जो एयर फ्यूल का मिक्सचर है इन द केस ऑफ एसआई इंजन और एयर है इन द केस ऑफ सीआई इंजन सक कर सके, क्योंकि बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और अंदर क्या है, हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कम प्रेशर दे रहे हैं, तो हम लोग ये पता है किधर मूव करना चाहिए, हाइयर प्रेशर टू लोअर प्रेशर, ठीक है, तो हाइयर प्रेशर से लोअर प्रेशर वो मूव करता है और हमारा फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सचर सक होता है, ठीक है, तो वही हो रहा है यहाँ पे डी डबल डैश ई तक, ठीक है। अब हम लोग पहुंचे कहाँ पे, एट पॉइंट ई पे, डी डबल डैश ई से एट पॉइंट ई तक पहुंच चुके हैं, ई पे क्या हो रहा है, एट ई इनलेट वॉल्व बिगिन टू क्लोज, अब यहाँ पे इनलेट वॉल्व को हम लोग क्लोज करना शुरू करेंगे, तो एक लाइन और बना दें, अब क्लोज कहाँ हो रहा है, ई डैश पे, और ई डैश पॉइंट कौन सा है, 6 डिग्री आफ्टर द एग्जॉस्ट स्ट्रोक, लिख लेंगे एट ई इनलेट वॉल्व बिगिन टू क्लोज एंड ई डैश, ये जो ई डैश पॉइंट है लिख लेंगे एट पॉइंट ई डैश, और ये क्या है, 6 डिग्री है, ठीक है, तो ई डैश पे 6 डिग्री ऑफ सक्शन स्ट्रोक ऑफ नेक्स्ट साइकिल, यहाँ पे सक्शन स्ट्रोक का नेक्स्ट साइकिल भी आ जा रहा है, ठीक है, और इनलेट वॉल्व वहां पे क्लोज हो गया है और उसके पहले ही हम लोग, अब फिर वही प्रोसेस शुरू हो जाएगा, कहाँ गया ए डैश वाला, ए डैश वाले पे 6 डिग्री पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, इनलेट वॉल्व को ओपन कर दे रहे हैं, ठीक है, नेक्स्ट साइकिल इज ओवर एंड इनलेट वॉल्व इज फुली क्लोज, एंड इनलेट वॉल्व इज फुली क्लोज। नाउ दिस इज आवर, दिस इज ऑल अबाउट वॉल्व ट्रिमिंग डायग्राम, यू सी दैट एक्चुअल एंड प्रैक्टिकल, एक्चुअल और प्रैक्टिकल और आइडियल वॉल्व ट्रिमिंग डायग्राम, इट इज इम्पोर्टेंट फॉर योर एक्टिव एज वेल एज इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू, दैट्स ऑल फॉर नाउ, थैंक यू।